أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم. اللہ رب العزت کا بے انتہا فضل و کرم بڑا احسان ہوا کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو ایک اہم فریضہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے ہم سب کو تھوڑی دیر بیٹھ کر قرآن مجید کی مختصر تفسیر سننے کا موقع نصیب فرمایا. جن آیتوں کی تلاوت کی گئی ہے سورۃ الواقعہ کی آیتیں ہیں. انشاءاللہ آج سورۃ الواقعہ کا جو دوسرا رکوع ہے اس کی تکمیل ہوگی. گزشتہ یہ مضمون بیان کیا گیا تھا کہ اللہ رب العزت خلاق ہیں، پیدا کرنے والے ہیں سبھی کو. اللہ نے کہا کہ ہم نے تم کو پیدا کیا، تم اس کی تصدیق کیوں نہیں کرتے؟ کیا اول مرتبہ میں نے پیدا کیا تم جانتے ہو، پھر دوبارہ پیدا ہونے کے اوپر ایمان کیوں نہیں لاتے؟ پھر فرمایا افرأیتم ما تمنون، بھلا دیکھو تو صحیح کہ جس منی کو تم مادر رحم میں ٹپکاتے ہو، انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، اس منی کے قطرے سے انسان تم بناتے ہو یا ہم بناتے ہیں؟ گویا کہ نحن خلقناکم فلولا تصدقون سے یہ رکوع کے مکمل ہونے تک اللہ رب العزت اپنی خلاقیت کو، اپنی جو ہے صناعیت کو بیان کر رہے ہیں. اور پورے قرآن مجید کے اندر یہ سوالیہ انداز کہ سوال پھر اس کا جواب، سوال پھر اس کا جواب، اللہ رب العزت نے سورہ واقعہ کے اندر جو ہے انسانوں سے خطاب کیا کہ تم یہ کرتے ہو یا ہم کرنے والے ہیں، گویا کہ سوال کر کے اس کا جواب بھی دیا کہ تم پیدا کرتے ہو اس منی کے قطرے سے انسان یا ہم بناتے ہیں، ہم نے تمہارے درمیان جو ہے موت کو تقسیم کر دیا ہے اور ہم اس سے عاجز نہیں ہیں کہ جو ہے تمہاری نافرمانیوں کے بدولت تمہاری جگہ دوسروں کو لے آئیں اور تمہاری شکلوں کو کیا کر دیں، بدل دیں، تم جانو بھی نہیں. اور جب تم پہلی مرتبہ پیدائش کو جانتے ہو تو نصیحت کیوں نہیں حاصل کرتے؟ جب تم جانتے ہو تو اس بات کو جان گئے، یقین ہو گیا کہ پیدا کرنے والا اللہ ہے، تو پھر جو ہے تم نصیحت کیوں نہیں قبول کرتے، ایمان کیوں نہیں قبول کرتے، شریعت کے اوپر عمل کیوں نہیں کرتے؟ آگے اللہ رب العزت جو ہے وہی سوال یا انداز کے اندر جو ہے اپنی خلاقیت اور اپنی نعمتوں کا تذکرہ کر رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں افرأیتم ما تحرثون، بھلا دیکھو تو اس چیز کو جو تم بیج ڈالتے ہو، بھلا بتاؤ اس چیز کے بارے میں جو تم بیج ڈالتے ہو، انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، اس بیج کو تم اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں؟ اس سے پیدا تم، اس سے جو ہے درخت کو تم اگاتے ہو یا اس سے فصلیں تم تیار کرتے ہو یا ہم تیار کرتے ہیں؟ اللہ سوال کر رہا ہے. انسان کا کام صرف اتنا ہی ہے، زمین کو ہموار کرنا، ٹریکٹر کے ذریعے اس کو برابر کرنا، زمین کو نرم کرنا، اور اچھے دانے کو زمین میں ڈال دینا، سڑا دینا. انسان وہی کرتا ہے. دانہ ڈالنے کے بعد کیا ہو جاتا ہے؟ سڑ جاتا ہے. اس سڑے ہوئے دانے سے اور لہلہاتا ہوا پودا کون نکالتا ہے؟ اللہ. تنا آور درخت کون نکالتا ہے؟ اللہ نکالتا ہے. اور ایسے درخت نکالتا ہے کہ جس کے پھل عمدہ سے عمدہ ہوتے ہیں. زمین کو کھود کر دیکھا جائے، اس درخت کے جڑ کو کھود کر دیکھا جائے تو کہیں سے کوئی پھل نکلے گا؟ کہیں سے ناسپاتی نکلے گی؟ کہیں سے جو ہے خربوزہ تربوزہ نکلے گا؟ کچھ بھی نہیں نکلے گا. بلکہ جو ہے اس درخت سے جو اللہ تعالیٰ کیا پیدا کر رہے ہیں، قسم قسم کے پھل پیدا کر رہے ہیں. کسان جو ہے گیہوں کے دانے کو زمین میں ڈالتا ہے، بس
और खेत वगैरह को बराबर कर देता है, उससे लहलहाता हुआ पौधा कौन निकालता है, कौन उगाता है? अल्लाह उगाता है। तो अल्लाह कहता है ज़रा तुम जो है इसके बारे में गौर करो, जो बीज तुम डालते हो, अअंतुम तज़रऊनहु अम नहनु ज़ारिऊन, उस बीज को तुम उगाते हो या हम उगाते हैं? तो अहले ईमान को जवाब क्या देना चाहिए? बल अंत या रब, बल्कि ए मेरे रब तू ही उगाता है, मेरा ईमान है तू ही उगाता है। तो जो है यहाँ पर इसके जवाब में हमें क्या कहना चाहिए? बल अंत या रब। इंसान को अल्लाह की कुदरत को पहचानने के लिए, अल्लाह के बहुत सारी नेमतों को देखने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह की कुदरत को इंसान पहचान सकता है। अपनी ज़ात के बारे में गौर फिक्र कर ले, अल्लाह को पहचान सकता है। या नहीं तो ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, खेती बाड़ी करते हो, दरख्त वगैरह लगाते हो, फिर जो वो बड़ा होता है और तुम इसको तो नहीं करते हो, ये कौन कर रहा है? एक अल्लाह कर रहा है। तो इन चीज़ों के ऊपर, इन दरख्तों के ऊपर, और जो है किसान वगैरह जो है बीज डालते हैं ज़मीन के अंदर, लहलहाता हुआ पौधा निकलता है और जो है खेती बाड़ी अच्छे अंदाज में तैयार होता है, इसको कौन कर रहा है? अगर इसके बारे में इंसान गौर कर ले तो अल्लाह की हकीकत को पहचान लेगा और अल्लाह की ज़ात पर क्या लाएगा? ईमान लाएगा। तो शर्त यह है कि इन चीज़ों के ऊपर भी क्या करनी चाहिए? गौर व फिक्र करनी चाहिए। तो फरमाया गया कि जो है तुम इसको उगाते हो या हम उगाते हैं। फिर फरमाया लौ नशा लजअलनाहु हुतामन फदलतुम तफक्कहून, अगर हम चाहें, अल्लाह कहता है अगर हम चाहें तो इसको चूरा चूरा कर दें, फजल तुम तफक्कहून, तो फिर तुम जो है बातें बनाने लगो, फिर तुम क्या करने लगो? बातें बनाने लगो। ये लहलहाती हुई जो है पौधे निकलते हैं, उसके अंदर फल पैदा हो जाता है, या गेहूं का दरख्त है तो उसके अंदर जो है बालियों के अंदर क्या है? गेहूं के दाने आ जाते हैं। अगर हम चाहें तो इसको चूरा चूरा कर दें, तबाह कर दें, हलाक कर दें, बर्बाद कर दें। जब बर्बाद कर देंगे तो तुम क्या करोगे? आपस में बातें बनाओगे कि ऐसा हो गया, वैसा हो गया, ऐसा क्यों हो गया, आपस में ये करोगे। तो हम अगर चाहें तो इसको तबाह भी कर सकते हैं। तो जब हम जो है इसको उगा भी सकते हैं, इसको तबाह भी कर सकते हैं, तो इंसानों तुम अगर तुमको हमने अव्वल मर्तबा पैदा किया है, तुम मर जाओगे तो फिर दोबारा पैदा करना हमारे लिए क्या मुश्किल? यानी कुछ भी मुश्किल नहीं है। अगर हम चाहें तो इसको रेजा रेजा कर दें, चूरा चूरा कर दें, फिर तुम बातें बनाने लगो। इन्ना लमुग्रमून, के बेशक हम तो तावान में पड़ गए। तुम बातें बनाने लगो और क्या कहने लगो? हम तो तावान में पड़ गए, हम तो घाटे के अंदर पड़ गए। बल नहनु महरूमून, बल्कि ये भी कहने लगो कि हम तो महरूम हो चुके हैं। यानी जो है बाज़ दफ़ा जो है इंसान को खेती के अंदर जो है नुकसान हो जाता है, फसलें तबाह हो जाती हैं, बर्बाद हो जाती हैं, तो इंसान उस वक्त अफसोस करता है कि मशीनों के ज़रिए जो है इतनी मेहनत की गई है, पानी डाला गया इसके अंदर, इसके अंदर खादें डाली गई हैं, और इस ज़मीन को जो है अच्छे तरीके से नरम करके इसके अंदर बीज डाला गया था, बड़ी मेहनतें हमने की हैं, ये सारा का सारा क्या हो गया? बर्बाद हो गया, तबाह हो गया, हलाक हो गया। बल्कि कहता है बल नहनु महरूमून, बल्कि हम तो महरूम हो गए, अब हमारे पास कुछ भी नहीं है, नुकसान ही नुकसान के अंदर पड़ गए। तो अल्लाह कहता है अफरअइतुमुल माअ अल्लज़ी तशरबून, तो इस खेती के बारे में ये ना सोचो कि ये खेती हम कर रहे हैं, ये दाने हम उगा रहे हैं, बल्कि इस दाने के उगाने वाले कौन हैं? अल्लाह की ज़ात है। अगर तुम इसके ऊपर फख्र करो तो अल्लाह की ज़ात वो भी है कि इसको तबाह भी कर देगा, हलाक भी कर देगा, तो तुम जो है सोचने में क्या हो जाओगे? मजबूर हो जाओ। फिर आगे अल्लाह कहता है दूसरी नेमत का तज़किरा सवालिया अंदाज में कर रहा है, अफरअइतुमुल माअ अल्लज़ी तशरबून, भला इस पानी को तो देखो जिसे तुम पीते हो। इस पानी के ऊपर भी गौर व फिक्र करो, जिस मीठे पानी को तुम पीते हो। अअंतुम अंज़ल्तुमूहु मिनल मुज़्नि अम नहनुल मुंज़िलून, इसे तुम बादलों से बरसाते हो या हम बरसाते हैं? इसे तुम बादलों से उतारते हो, मुंज़िल के माने आते हैं उतारने के, कि इसे बादलों से तुम उतारते हो या हम उतारते हैं? तो हमारा जवाब क्या है? बल अंत या रब, ए अल्लाह तू ही उतारता है, ए अल्लाह तू ही बरसाता है, ए अल्लाह तू ही नाजिल करता है। तो जो है पानी के ऊपर इंसान को गौर व फिक्र करनी चाहिए कि ये मीठा पानी हम इस्तेमाल करते हैं, ये पानी की नेमत अल्लाह दिया है और ये उतारता है, ये भी क्या है? अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। दूसरे मकाम पर अल्लाह ने फरमाया है कि वहुवल्लज़ी युनज़िलुल गैसा मिन बादी मा क़नतु वयंशुरु रहमतहु वहुवल वलीयुल हमीद, कि बाज़ दफ़ा जो है बारिश ना हो, बाज़ दफ़ा
बारिश ना हो, पानी ना हो, तो इंसान परेशान हो जाता है, टुक टुक के आसमान को देखता है। क्या देखता है? टुक टुक के आसमान को देखता है, बादल कब छाएगा, पानी कब बरसेगा। तो इंसान कभी मायूस हो जाता है कि कब बरसेगा कब बरसेगा। अल्लाह अपने रहमत से बारिश क्या करते हैं, बरसा देते हैं। बाज़ दफ़ा इंसानों के बदआमालियों की वजह से बारिश को अल्लाह ताला रोक भी देते हैं, तो इंसान परेशान हाल हो जाता है। वरना आम तौर पर अल्लाह ताला बारिश की नेमतों को अपने वक्त पर उतारते हैं, बारिश जो है अपने वक्त पर बरसाते हैं। तो जो है इंसान जो है टुक टुक के आसमान के ऊपर देखता है, बारिश का इंतज़ार करता है। तो ये बारिश बरसाने वाला उतारने वाला कौन है? यह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। फिर आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, लौ नशाउ जअलनाहु उजाजन फलौला तशकुरून। ये पानी, इसके ऊपर गौर व फिक्र करो, ये जो तुम पीते हो, अगर हम चाहें तो इस पानी को कड़वा बना दें, अगर हम चाहें तो इस पानी को कड़वा बना दें, इस पानी को उजाजा खारा बना दें, फलौला तशकुरून, तो तुम शुक्र क्यों नहीं करते। फलौला तशकुरून, तो तुम शुक्र क्यों नहीं करते। ये पानी भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। इंसान मीठा पानी इस्तेमाल कर रहा है, समुंदर से जो है बादलें उठाए पानी लेकर जो जाती हैं ऊपर, और ऊपर से जो पानी जो अल्लाह बरसाता है, मीठा पानी बरसाता है। हालांकि जो है समुंदर में अक्सर पानी क्या है, खारा है, मीठे पानी के भी हैं उसके अंदर तो, लेकिन जो है आम तौर पर जो है ज़्यादातर पानी क्या है, खारा है। लेकिन जो है अल्लाह ताला जो बरसाते हैं मीठा करके उसको बरसाते हैं, और जो है बिल्कुल साफ शफाफ पानी, और जो है ऐसा भी नहीं है कि ज़मीन के अंदर गया पानी सड़ गया, बदबूदार हो गया, बल्कि अंदर जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मीन के अंदर पानी को क्या करे हैं, महफूज रखे हैं। बॉडियों के अंदर से पानी निकलते हैं, इंसान क्या करता है, उसको इस्तेमाल करता है। तो पानी बहुत बड़ी नेमत है, और पानियों के अंदर मीठा पानी, ये तो बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह ने हमें मीठा पानी फरावानी से नवाजा है, जिसे हम पीते हैं, खाती और खाना पकाने में इस्तेमाल करते हैं, कपड़ा धोने में इस्तेमाल करते हैं, नहाने में इस्तेमाल करते हैं। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, इसका अल्लाह का शुक्र भी अदा करनी चाहिए, और मीठे पानी को फजूल ज़ाय भी नहीं करनी चाहिए, अल्लाह का शुक्र अदा करनी चाहिए। इसी तरीके से तबरानी की रिवायत है कि आकाए मदनी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब इंसान पानी पी ले, तो पानी पीने के बाद ये कहे अल्हम्दुलिल्लाह, आगे दुआ है कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सक़ाना अदबन फुरातन बिरहमतिही वलम यजअलहु मिल्हन उजाजन बिदुनूबिना। के तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें अपनी रहमत से मीठा पानी इनायत फरमाया, और अल्लाह ने हमारे गुनाहों की नहुसत की वजह से इस पानी को खारा नहीं किया। हमारे गुनाहें ऐसी हैं, हमारे आमाल ऐसे हैं, हमारी करतूतें ऐसी हैं कि ये मीठा पानी हमारे करतूतों की वजह से अगर अल्लाह चाहे तो इसको कड़वा कर देता, लेकिन ये अल्लाह की रहमत है कि जो है हमारे गुनाहों की वजह से इसके जो है मज़े को अल्लाह ने बदला नहीं है। तो ये दुआ भी जो है इंसान को पानी पीने के बाद क्या करनी चाहिए, पढ़नी चाहिए, जो तबरानी की रिवायत है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है इसके बारे में फरमाया कि इसको पढ़ा जाए, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सक़ाना अदबन फुरातन बिरहमती वलम यजअलहु मिल्हन उजाजन बिदुनूबिना। फिर आगे अल्लाह ने कहा कि अगर हम चाहें तो इस खारे पानी को, इस पानी को खारा बना दें, फलौला तशकुरून, तो तुम शुक्र क्यों नहीं अदा करते। यह मीठा पानी तुमको मिल रहा है, उसका शुक्र अदा करो, और उसका सबसे बड़ा शुक्र यह है कि तौहीद, यानी एक अल्लाह को एक मानो, तौहीद पर ईमान लाओ, यानी अल्लाह को एक मानो, और जो है अल्लाह की ज़ात पर ईमान रखो, ये सबसे बड़ा क्या है, अल्लाह का शुक्रिया है कि अल्लाह की ताबेदारी करो, उसकी फरमाबरदारी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो, सबसे बड़ा शुक्रिया क्या है, ये है। फिर आगे जो है आग की नेमत का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तज़किरा कर रहे हैं सवालिया अंदाज में। अल्लाह फरमाता है, अफ़रअयतुमुन नार अल्लती तूरून, भला देखो देखो तो इस आग को, अल्लती तूरून, जिसको तुम सुलगाते हो, भला देखो तो इस आग को जिसको तुम सुलगाते हो, अअंतुम अंशअतुम शजरतहा अम नहनुल मुंशिऊन, क्या तुम इसके दरख्त को पैदा करती हो या इसको हम पैदा करने वाले हैं, इसके दरख्त को तुम पैदा करते हो या हम पैदा करने वाले हैं। तो जवाब क्या है, बल अंत या रब, बल्कि या अल्लाह तो इस दरख्त को तू ही पैदा करने वाला है, इस दरख्त को क्या है, तू ही पैदा करने वाला है। दरख्तों से आम दरख्त भी मुराद है यहाँ पर, कि जो है ये दरख्ते हैं और इनके लकड़ियों को जलाकर आग इंसान क्या करता है, हासिल करता है, या ये कि वो ख़ास दरख्त भी मुराद हो सकता है,
आम दरख्त भी इसके अंदर आ गया, वो खास दरख्त भी है जिसका तज़किरा सूरह यासीन के अंदर भी अल्लाह ने किया कि अल्लज़ी जअला लकुम मिनश्शजरिल अख़दरी नारन फ़इज़ा अंतुम मिन्हु तूक़िदून, कि अल्लाह की ज़ात वो है जो हरे भरे दरख्त को जो पैदा किया है और उससे जो है तुम क्या करते हो, सुलगाते हो, उससे क्या करते हो सुलगाते हो, आग निकालते हो। फरमाया गया कि अहले अरब के अंदर जो है मक्के के अंदर जो दरख्त था, उस दरख्त के अंदर एक का नाम मरख है, एक का नाम आफा है। मरख और आफा वो दो दरख्त ऐसे थे जिसका सूरह यासीन के अंदर तज़किरा है कि बिल्कुल हरे भरे, उसकी टहनी को अगर निकाला जाए, तोड़ा जाए, तो उसके अंदर से पानी टपकता था, उसके अंदर से क्या है, पानी टपकता है। फरमाया गया कि उन दो दरख्तों में से एक की टहनी को तोड़ा जाए, दूसरे की टहनी को तोड़ा जाए तो पानी निकल रहा है, बिल्कुल हरा भरा टहनी है, अगर आपस में उसको रगड़ा जाए तो आग निकलता है, उससे क्या निकलता है, आग। तो हरे भरे दरख्त से जिससे पानी भी टपक रहा है उससे अल्लाह ताला क्या कर रहा है, आग निकाल रहा है। तो जब हरे भरे से जो है आग निकालने पर कादिर है, तुम मर जाओ तो क्या दोबारा अल्लाह पैदा नहीं कर सकता, अल्लाह ज़रूर क्या है, तुम मर जाओ तुम तो हड्डियों के ऊपर फिर भी अल्लाह गोश्त चढ़ाने पर क्या है, कादिर है, दोबारा पैदा करने पर कादिर है। ये आग ये भी एक नियामत है कि आग अगर ना हो तो 95% जो काम है हमारे वो पूरे के पूरे ठप पड़ जाएंगे। 95% काम जो है आग की वजह से इंसान कर रहा है, आग की वजह से लोहा तैयार हो रहा है। आग ना हो तो रोटी कच्चा आटा खाए रोटी नहीं बना सकता, खाना नहीं बना सकता, या इसी तरीके से जो है आग ना हो तो जो है बिस्किट वगैरह नहीं बना सकता, केक वगैरह नहीं बना सकता। ये आग भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो दी है ये भी एक एतबार से क्या है, बहुत बड़ी नेमत है। अगर ये चीज़ें ना हो, पहले ज़माने के अंदर जो है आम तौर पर जो है ये सिलेंडर वगैरह का जो है इंतज़ाम नहीं होता था, लकड़ियों को ज़्यादा क्या करते थे, लोग इस्तेमाल करते थे। आज भी जो है बहुत सारी जगहों पर जो है लकड़ियों को जला कर इससे आग क्या करते हैं, हासिल करते हैं। तो ये आग भी क्या है, अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। फिर आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया नहनु जअलनाहा तज़किरतन व मताअल लिलमुक़वीन, हमने इसको यानी इस दरख्त को जो है नसीहत की चीज़ भी बनाया, व मताअल लिलमुक़वीन, मुक़वीन बमाना मुसाफिर, और हमने इस आग को मुसाफिरों के लिए, इस दरख्त को जिससे आग निकाली जाती है मुसाफिरों के लिए फ़ायदा मंद बनाया है, और हमने इस आग को नसीहत की चीज़ भी बनाया है। यह आग क्या है, नसीहत की चीज़ है। एक तो नसीहत हमें इससे यह हासिल करनी है, एक तो ये कि हम इसको इस्तेमाल करते हैं और बहुत सारी चीज़ों को पकाते हैं खाते हैं, तो इस पर शुक्र अदा करनी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है इसका इंतज़ाम फरमाया। और दूसरे इसके अंदर नसीहत ये है कि जो है इंसान इस आग के बारे में गौर व फिक्र करे, जैसा कि आका मदनी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम्हारी दुनिया की जो आग है आखिरत के आग के मुकाबले में 70वां हिस्सा है। आखिरत की आग के मुकाबले में क्या है, 70वां हिस्सा है, यानी इस आग से 69 गुना बढ़ा वो आग है, ये 70वां हिस्सा है जो तुम इस्तेमाल करते हो। तो साहबा ने पूछा कि जलाने के लिए तो यही काफ़ी थी, सवाल किया था। बहरहाल ये आग जो है जिसे हम इस्तेमाल करते हैं ये भी बहुत ख़तरनाक है, इससे भी इंसान जल जाता है, तबाह हो जाता है, हलाक हो जाता है, बर्बाद हो जाता है। तो इंसान को जो है आखिरत में जो ख़तरनाक आग है, जो जहन्नम के अंदर अजाब है, इंसान को गौर व फिक्र करनी चाहिए कि ये आग ऐसी है तो वो आग कैसी होगी। इसलिए जो है डरते रहना चाहिए और जो है अल्लाह के अहकाम को बजा लाते हुए ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। फिर आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वह मताअल लिलमुक़वीन, और मुसाफिरों के लिए फ़ायदा मंद बनाया है। इसके अंदर आम लोगों के लिए भी फ़ायदे की चीज़ है, यह आग उसको इस्तेमाल करता है, चीज़ें बनाता है, पकाता है, और बतौर ख़ास मुसाफिरों के लिए फ़ायदा मंद ये है कि उस ज़माने के अंदर लाइटर वगैरह का तो इंतज़ाम नहीं होता था, जंगलों के अंदर सफ़र होता था, जो है मैदानों के अंदर ठहरते थे, मुसाफिरों के पास तोशा ख़त्म हो जाता था और जो है लकड़ियाँ जमा करते थे और जो है जलाते थे, पकाते थे, खाते थे। ये एक एतबार से जो है फ़ायदा हासिल है मुसाफिरों के लिए बतौर ख़ास। और या ये कि मुसाफिर लोग जब सफ़र करते थे तो जंगल के अंदर दरिंदों से बचने के लिए ये आग क्या है, बहुत ही बड़ा फ़ायदामंद है। क्या जंगल के अंदर दरिंदे वगैरह का खौफ हो तो आग अगर जला दिया जाए तो दरिंदे वहाँ पर फिर नहीं आते, उसको डर होता है, आग को देखने के बाद क्या होता है, उनको डर होता है। और तीसरा फ़ायदा ये है, बताया गया है कि जो है मुसाफिर जो है जंगल के अंदर जो है रात के वक्त में जो है ठंडी का मौसम है तो उससे जो है जलाकर जो है उससे बरूदत को भी हासिल करता है,
उससे जो है यानी बरूदत ज़्यादा है तो उससे जो है गर्मी को हासिल करता है, उससे क्या करता है उसको ताप, उस आग को तापता है, अपने अंदर क्या करता है गर्मी को लाता है और जो है उसका जिस्म ठंडा हो गया हो हाथ पर कड़ाके की सर्दी की वजह से, तो उससे क्या करता है वो ताप कर जो है गर्मी महसूस करता है, गर्मी लेता है। और एक फ़ायदा ये है कि आग जलाने से कि जल जो है अगर आग जला रहा हो मुसाफिर जो जंगल के अंदर, अगर कोई दूसरा मुसाफिर भटक गया है उसको रास्ता नहीं मिल रहा किधर जाना है कहाँ निकल गया वो, तो आग को देखने की वजह से उसको रास्ता मिल जाता है कि फलां जगह आग जल रही है वहाँ जाएंगे तो कोई ना कोई मिल जाएगा, कुछ अता पता चल जाएगा। तो ये भी एक मुसाफिरों के लिए क्या है फ़ायदा मंद है। तो मुफस्सिरीन ने बहुत सारी चीज़ें जो है इसके अंदर लिखी हैं कि वो मता लिलमुकवीन, और ये आग जो है मुसाफिरों के लिए क्या है फ़ायदा मंद है। आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाया फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम, ए नबी सल्लम आप अपने रब के नाम की, आप अपने अजीम परवरदिगार के नाम की तस्बीह बयान कीजिए, आप अपने अजीम परवरदिगार के नाम की तस्बीह बयान कीजिए। सवाल या अंदाज में नेमतों का तस्किरा हुआ, ये सारी नेमतों को देने वाले अल्लाह की ज़ात हैं, तो आप उनका शुक्र अदा कीजिए। और जो है जो और उन लोगों के लिए जो ईमान कबूल नहीं किए हैं, इन नेमतों पर गौर व फिक्र करके अल्लाह पर ईमान लाएँ। और फरमाया गया कि अपने रब के नाम की तस्बीह बयान कीजिए जो अजीम परवरदिगार है। जब इस आयत का नुज़ूल हुआ तो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया है कि इजअलू हाफी रुकूइकुम, इसको अपने रुकू के अंदर क्या कर लो शामिल कर लो। तो सहाबा जो है रुकू के अंदर पढ़ा करते थे सुबहान रब्बी यल अज़ीम, यहाँ पर है फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम, सहाबा कहते थे सुबहान रब्बी यल अज़ीम। तो जो है उधर से जो है रुकू के अंदर रुकू की तस्बीह, गोया के इस आयत के जरिए आका मदीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रुकू के अंदर इसको पढ़ा करो, और सहाबा सुबहान रब्बी यल अज़ीम पढ़ने लगे। और हम भी अल्हम्दुलिल्लाह क्या करते हैं अपनी नमाजों के अंदर रुकू के अंदर यही पढ़ते हैं सुबहान रब्बी यल अज़ीम। तो ये सूरह वाकिया का दूसरा रुकू मुकम्मल हुआ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को अल्लाह की दिए हुए नेमतों का शुक्र अदा करने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह पर कामिल ईमान और यकीन रखने की अल्लाह हम सबको तौफीक नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को जो है जहन्नम की आग से छुटकारा नसीब फरमाए। अपनी रहमत से अल्लाह ताला हम सबको जन्नतुल फिरदौस में दाखिला नसीब फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभानल्लाहि व बिहमदिही, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका, ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.